दोस्तों, ठंड के मौसम में कफ के कारण नाक तो आपकी भी बंद होती होगी, पर क्या आपको पता है ये कफ बनता क्यों है? दोस्तों, जब कभी धूल के कण या ठंडी हवा हमारी नाक के जरिए अंदर जाती है तो उससे होने वाली इरिटेशन के कारण हमारी बॉडी कफ प्रोड्यूस करती है ताकि ये धूल वगैरह बाहर निकल जाए। दोस्तों, कफ 95% पानी और कुछ तत्वों से मिलकर बना होता है जो कि इन्फेक्शन से लड़ने में हमारी मदद करते हैं।